माइक मंगा रखा था क्योंकि हमारी वॉइस नहीं आ रही थी अच्छी, सब बोल रहे थे। तो ये माइक आ गया था, थोड़ी सी अनबॉक्सिंग हमने इसकी आती कर दी थी और अनबॉक्सिंग इसकी और कर देंगे। फिलहाल जो ये वॉइस आ रही है मेरी, ये वॉइस आ रही है बिना माइक के। अब आपको वो हम माइक वाली वॉइस दिखाते हैं। तो वो आप देख ही सकते हो, जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ ये मैं कर रहा हूँ माइक से। तो उस वॉइस में और इस वॉइस में आप डिफरेंस समझ सकते हैं।